हेलो दोस्तों, आपके पास एसर ZX 5G फोन है, उसमें आप रिंगटोन लगाना चाहते हैं तो कैसे लगाएंगे। तो इस वीडियो में आपको बताने जाएंगे। तो सबसे पहले आपको करना है तो अपनी मोबाइल की सेटिंग ओपन कर लेना है। मोबाइल सेटिंग ओपन कर लेने के बाद फिर नीचे आ जाना है। नीचे आएंगे तो यहाँ लिखा होगा फोन रिंगटोन। फोन रिंगटोन पे क्लिक कर देना है। जैसे फोन रिंगटोन पे क्लिक कर देते तो यहाँ पे बहुत सारी रिंगटोन आ जाएंगी, बहुत सारी रिंगटोन आ जाती है। जिस रिंगटोन पर आप लगाना चाहते हैं उस पर क्लिक कर देना है, फिर ओके कर देना इस प्रकार से। जैसे ओके कर देंगे तो ये रिंगटोन आपके में लग चुकी है। तो इस प्रकार आप भी अपने मोबाइल में मनपसंद रिंगटोन यहाँ पे लगा सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, ये चैनल पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।